तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये रहा मेरा वेल्डिंग का गॉगल्स जितना भी मेरे पास है। बोले तो चश्मा तो ये नहीं फ्रेंड्स, ये भी देखिए बहुत, ये भी अच्छा काम करता है, लेकिन ये भी मैं यूज नहीं करूंगा। मैं अब यूज करूंगा ये वाला जो है ऑटो डार्कनिंग वाला, मतलब ये ऑटो सेंसर लगा हुआ है फ्रेंड्स इसमें। इससे आप जब भी वेल्डिंग कीजिएगा तो ये ऑटोमेटिक डार्क हो जाता है और आपका वेल्डिंग को एकदम नेक्स्ट लेवल तक लेके जाता है फ्रेंड्स। और इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल में बने रहिए, मैं इसी तरह का वीडियो लेके आता हूँ। और इस वाले जो चश्मा है इसका मैं फुल टेस्टिंग वीडियो अपने चैनल पे डालूंगा, जो कि लॉन्ग वीडियो होगा। वीडियो को